हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौतम और आप देख रहे हैं यूलैक इलेक्ट्रॉनिक्स। और दोस्तों, यहाँ पे जो आप एक होम थिएटर टावर देख रहे हो, यहाँ ये रिपेयरिंग के लिए आया है। और इसमें जो प्रॉब्लम है, ये जो हमारा सैटेलाइट का जो स्पीकर इसमें साउंड नहीं दे रहा है, वो अजीब तरह का हमिंग कर रहा है। बाकी जो हमारा ये आप सब ऊपर देख रहे हो, ये बिल्कुल अच्छे से काम करता है। तो चलिए मैं आपको यहाँ पे इसको पहले चेक करके दिखाते हैं कि यहाँ पे इसमें प्रॉब्लम क्या है। यहाँ पे मुझे सप्लाई आ चुका है, तो यहाँ पे थोड़ा सा इसमें आवाज़ आ रहा है जो कि आपको सुनाई दे नहीं पा रहा होगा। ये बेस हमारा सही काम कर रहा है, बेस अच्छा है। तो बेस हमारा सही से काम कर रहा है, बट हमारा यहाँ पे जो स्पीकर है जिससे साउंड हमारा आता है, बिल्कुल नहीं आ रहा है। ठीक है, तो वो जो शुरू में था थोड़ा हमिंग जैसा आता है, और अभी तो वो भी नहीं आ रहा है। तो इसमें चलिए क्या प्रॉब्लम है वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों, ऐसे ज़्यादा फॉल्ट में क्या होता है कि ज़्यादातर जो हमारा साउंड का जो आईसी होता है वो ख़राब होता है। तो दोस्तों, मैंने यहाँ पे इस होम थिएटर को बैक साइड से यहाँ पे घुमा दिया है। अब हम इसको चेक करते हैं कि यहाँ पे हमारा क्या फॉल्ट है। तो यहाँ पे इसमें जो बोर्ड यूज किया गया दोस्तों, काफ़ी अच्छा बोर्ड यूज किया गया है, क्योंकि इसमें जो हमारा सबवूफर है 8 इंच का है। तो उसको रन करने के लिए हमारा यहाँ पे 7265 TDA 7265 आईसी का यूज किया गया है। आपको दिख रहा होगा, इसमें टोटल 3 आईसी है। ये जो आप आईसी देख पा रहे हो वो TDA 7265 है, जो कि सबवूफर के लिए यूज किया जाता है। और यहाँ पे छोटा छोटा 2 आईसी आप देख पा रहे हो, ये जो है जो ये हमारा सैटेलाइट स्पीकर के लिए यूज किया जाता है। तो हमारा जो बेस है बिल्कुल सही है, तो ये हमारा आईसी ठीक है। लेकिन यहाँ पे दो यहाँ पे मुझे आईसी में फॉल्ट दिखा। ये देख सकते हो, मैं आपको नज़दीक से दिखाने की कोशिश करूँगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों कि जो हमारा 2030 आईसी है, ये हमारा डैमेज हो चुका है। यहाँ पे ये ख़राब हो चुका है, इसमें से धुआं दे चुका है। तो हमारा दोनों आईसी जो है बिल्कुल फट चुका है। यहाँ पे मैं आपको नज़दीक से दिखाने की कोशिश करूँगा। ये यहाँ पे वाइट वाइट हो चुका है, ये दोनों हमारा आईसी बिल्कुल ख़राब हो चुका है। उसके वजह से हमारा साउंड है नहीं आ रहा है। तो इसको हम सिंपली क्या करेंगे कि हम आईसी को चेंज कर देंगे। और यहाँ पे दोस्तों आप ध्यान रखिए, यहाँ पे इस दोनों आईसी में माइका भी लगा हुआ है। तो वो माइका आप आईसी चेंज करने के टाइम में फिर से लगा दें। तो चलिए हम इस आईसी को फटाफट चेंज कर लेते हैं। तो दोस्तों, मैंने यहाँ पे आईसी को चेंज कर दिया है। अब हम आपको चेक करके दिखाते हैं कि जो हमारा प्रॉब्लम था वो सॉल्व हुआ कि नहीं। तो चलिए हम इसको हम फटाफट से इस बॉडीज में इसको टाइट कर देते हैं। यहाँ पे हम स्पीकर को निकाल कर चेक कर लेंगे, क्योंकि यहाँ पे मैंने नया आईसी को चेंज किया फिर भी हमारा जो साउंड है नहीं आ रहा था। तो ऐसे कंडीशन में क्या होता है दोस्तों कि आईसी के साथ साथ स्पीकर भी ख़राब हो जाता है। तो ये कई बार नहीं होता है। और ये जो आप स्पीकर देख पा रहे हो, ये बहुत कम वाटेज के होते हैं, जो कि नॉर्मली रेडियो में यूज किया जाता है। और ये स्पीकर तो 20-30 पे यूज़ करना ही नहीं चाहिए, क्योंकि दोस्तों ये बहुत कम वाट का होता है। इसलिए हो सकता है ये दोनों हमारा ख़राब हो चुका है। तो चलिए हम इस दोनों स्पीकर को पहले चेक करते हैं। तो दोस्तों, ये दोनों हमारा स्पीकर ख़राब है, ये देख सकते हो बिल्कुल ख़राब है। मैं यहाँ पे दूसरा स्पीकर लगा के आपको चेक करके दिखाता हूँ कि ये हमारा काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो उसके लिए मैं यहाँ पे एक छोटा सा दूसरा स्पीकर ले रहा हूँ और आप चेक करेंगे।
तो चलिए हम इसमें सप्लाई देते हैं। यहाँ पे मैं सप्लाई देकर स्पीकर को यहाँ पे चेक कर लूँगा कि जो हमारा फ्रंट वाला स्पीकर है इसमें आवाज़ क्यों नहीं आ रहा था। तो यहाँ पे हम दोनों में चेक करेंगे। तो बेस तो हमारा चल रहा है। अब हम यहाँ पे चेक करेंगे। इसमें भी काम कर रहा है। और तो दोस्तों जैसे कि आपने देखा कि यहाँ पे जब मैंने इस होम थिएटर टावर में आईसी ख़राब था तो मैंने आईसी चेंज कर दिया, फिर भी हमारा साउंड नहीं आ रहा था। तो जब हमारा जो ये दोनों स्पीकर था जो कि नॉर्मली रेडियो में स्पीकर लगते हैं 4 इंच का, वो इसमें यूज किया गया था। तो ये दोनों स्पीकर भी हमारा बिल्कुल ख़राब हो चुका था क्योंकि बहुत कम वाटेज के होते हैं। और आईसी के साथ साथ जो दोस्तों आईसी ख़राब होता है तो उसमें से डायरेक्ट स्पीकर के पिन से हमारा वोल्टेज आउटपुट करने लगता है। उसी कंडीशन में ये दोनों हमारा स्पीकर ख़राब हो चुका है। तो यहाँ पे मैंने जब दूसरा स्पीकर को लगाया तो यहाँ पे दोनों पे हमारा बहुत अच्छा सा साउंड दे रहा है। तो ऐसे कंडीशन में दोस्तों क्या है कि हम दूसरा स्पीकर लगा देंगे तो ये हमारा होम थिएटर टावर बिल्कुल कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पे हम स्पीकर को चेंज कर दे रहे हैं। तो यहाँ पे मैंने दोनों के स्पीकर को भी चेंज कर दिया है। तो चलिए दोस्तों अब हम इसको चेक करते हैं कि जो इसमें हमारा साउंड प्रॉब्लम था वो हमारा ठीक हुआ कि नहीं। तो यहाँ पे मैंने इसमें सप्लाई दे दिया है और ये ऑन हो चुका है। तो दोस्तों जैसे कि आपने देखा कि यहाँ पे जो इस होम थिएटर टावर में जो साउंड प्रॉब्लम था और आईसी का प्रॉब्लम, वो दोनों मैंने ठीक कर दिया और ये हमारा वर्क करने लगा है। तो यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा दोस्तों कि ये जो स्पीकर ख़राब होते हैं बहुत कम चांस होते हैं, क्योंकि कई बार क्या होता है कि आईसी जब ख़राब होता है तो वहाँ से जो 4 नंबर पिन होता है इस 2030 आईसी का, वहाँ से डायरेक्ट सप्लाई करने लगता है पावर सप्लाई। उसी के कारण ये हमारा स्पीकर ख़राब हो जाता है। यहाँ पे इस तरीक़ा से मैंने इसको रिपेयर कर दिया है। अगर आपके पास भी ऐसा फॉल्ट हो तो आप ज़रूर रिपेयर कर सकते हो। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।